हेलो दोस्तों, अभी हमारा ये ट्रैक चल रहा है। 7 किलोमीटर चल चुके हैं हम अभी हमें लगभग 9 किलोमीटर और चलना है। और आप यहाँ का मौसम देख सकते हैं, क्या सुहाना मौसम है। ये हमारे साथ वाले, ये देखिए अभी लगातार चढ़ाई बढ़ती जा रही है। सागर किनारे